चिक्कड़ नहीं होया, रेता सी। बारिशां भी 2-3 दिन लगातार होनियां रहियां, लेकिन जेह्ड़ा ना धुप छुप लगी है माशाल्लाह जेह्ड़ा सूख गया। ते इधर जेह्ड़ा थोड़ा सा गांवां जेह्ड़ा ज़्यादा टुरियां फिरियां। अच्छा जी, छोटे जा भी माशाल्लाह अपने पठे खा रहे हैं, ते कुछ माशाल्लाह आराम कर रहे हैं। क्या बात है। पै गया माशाल्लाह, ते पकड़ने ने करीब है, लेकिन थल्ले जेह्ड़ा तकरीबन जेह्ड़ी साड़ी हरी है। अस्सलाम वालेकुम जी प्यारे हो, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद है कि तुम ठीक ठाक होगे, हैरियत नाल होगे। अच्छा जी, खुली जेह्ड़ी साफ़ की है माशाल्लाह। गाँव में पानी थोड़ा कम सी, मैं इसकी धोता कर साफ सफाई कर छड़ी, क्योंकि साफ सफाई जेह्ड़ा निफ्स मान है। तो माशाल्लाह इतना जो पानी शानी ताला शाला चलाया, तो हूँ जो तक माशाल्लाह गाँव पैप में पानी आवन लगे, इतों पानी पी रही है ताज़ा। तो ताज़ा पानी माशाल्लाह जानवर से बहुत ज़रूरी है। तो बाकी इतना जो छोटी साड़ी सुंदरी होनी है, इस जगह मैं साफ सुफ करना चाहिए, तो इसकी भी किया। बाकी आलमोस्ट जो तकरीबन सारे तक सफाई हुई है। ये बारिश हुई है, इसमें जो चिक्कड़ शिक्कड़ होया, धुप लगी है, सुक्या थोड़ा सफाई है। अच्छा जी, मिट्टी सट्टी सी तक सकने जो इधर चिक्कड़ नहीं होया, रेता सी। बारिशां भी 2-3 दिन लगातार होनियां रहियां, लेकिन जो ना धुप छुप लगी है माशाल्लाह जेह्ड़ा सूख गया। तो इधर जो थोड़ा सा गांवां जेह्ड़ा ज़्यादा टुरियां फिरियां, इस नाल जेह्ड़ा थोड़ा जहा इधर चिक्कड़ है, लेकिन जगह इधर थोड़ी डूंगी सी, इस नाल तो पानी खलोते रहे थे। तो बाकी कौन इधर भी जेह्ड़ा सुख साक हो जाएगी। गाँव माशाल्लाह खुश हैं, तो अपने आराम से पशे खा के तो अपना आराम कर रही हैं माशाल्लाह। चेक करो हाँ। अच्छा जी, फर्श से बड़ा ज़्यादा चिक्कड़ सी, तो आज सुबह जो गोया जो गंदा जैसे ये परा किया फर्श धोता सी, तो लेकिन फिर भी उधर अगों पिछों आवनियां रही, तो फिर गंदा होया। इंशाल्लाह जो मैं पक्का फर्श जो पक्का बह जा कर रही। ये साड़ियां गड़ापां जिहियां झोटियां बच्छियां वगैरह इधर आराम कर रही हैं माशाल्लाह। अच्छा जी, छोटे जा भी माशाल्लाह अपने पशे खा रहे हैं, तो कुछ माशाल्लाह आराम कर रहे हैं। क्या बात है। तो माशाल्लाह चेक करो, इन्हें पता लग गया मैं आ गया, तो मेरे को ज़्यादा प्यार करने आ रही हैं। अल्लाह पाक ने लम्बी ज़िंदगी करे। क्या बात है। अच्छा जी, है मेरी रेड फ्रीजन है गाँव, ये उसने अच्छी है माशाल्लाह। भी अगू रेड फ्रीजन है क्रॉस। क्या बात है। आओ फिर चलने गंदम वाल, तो गंदम का जोड़ा नज़ारा करने तकने के बनना है, कि सूरत हाल है। बारिशां बहुत ज़्यादा हुई, अपनी गंदम ही तकने पक्की है या नहीं पक्की। बाकी जी गंदम वाल बाद जाने, पहला जो ना थंबनेल तो लाने वास्ते ही अपनी अच्छी जी फोटो क्लिक लाने, किसी कैमरा मैन को इतना मेरे मैं तो अकेले हाँ। तो इस वजह जो ना किसी को जाने इतना अपनी फोटो जी है वो पहले छिकाने जी थंबनेल तो लानी है। ये नाल फिक्र करनी पैनी है कि थंबनेल बनाना है, तो के व्लॉग बनाना है, तो माशाल्लाह एक कॉन्टैक्ट रखना पैना। तो चलो आओ पहले अपनी छोटी जी पिक्चर लेने। अच्छा जी, माशाल्लाह चेक कर सकते हो जेड़ा कहना अस माली जो पट्ठे लोड करने लगे हैं। तो ये साडा जेड़ा बूढ़ा कट्टा है, इसके सारे रेड़े लाए है माशाल्लाह। ठीक है, जेड़ा पट्ठे सीखने तो हूँ दाते ने पट्ठे कपे, तो हूँ मारिया पर लदने, तो जाके शाम जो कुतरने। अच्छा जी, माशाल्लाह है साडा सारा तकरीबन रकबा है। तो इधर जो तकरीबन सारा इस पास जो ना इधर सारे स्टाला शाला वगैरह पट्ठे वगैरह लाए। तो डेरे बैक साइड इस साइड माशाल्लाह सारे तकरीबन गंदम है। तो माशाल्लाह चेक करो जी, तकरीबन जो ना पक्की नहीं मुकम्मल, कि क्योंकि देखो भी जो ना हरे भी हैं, तो लेकिन बारिश बहुत ज़्यादा हुई है। तो माशाल्लाह सिटा भी जो तकरीबन दाने तो आ गया। बाकी माशाल्लाह चेक कर सकते हो गंदम सिट्टे भी तकरीबन दाना तो पै गया माशाल्लाह।
ਤੇ ਪਕਣੇ ਨੇ ਕਰੀਬ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਹਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਾਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਕਾਸ਼ਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਪਾਣੀ ਸ਼ਾਣੀ ਵੀ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਲਾਣੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਗੰਦਮ ਜਿਹੜੇ ਕੱਚੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਰੀ ਗੰਦਮ ਪੱਕ ਗਈ ਹੈ। थोड़े ध्याड़े रह गए बाद जो कणक शणक कपड़ियाँ भी गर्मी भी हो जानी है, तो अजे तो 2-3 दिन हो गए बारिश लैनी है पे, तो अज माशाल्लाह धुप चढ़ी है, तो बड़े प्यारा मौसम है। तो मैं चेक करा वे कि गंदम जी है किस्म कि हालात में है, तो माशाल्लाह अल्लाह पाक ने शुक्र है कि गंदम जी साड़ी ढैने तो बच गई है, क्योंकि जो थोड़ी असानी हरी है जी गंदम पक जाए ना फिर उस बारिशा पवन तो फिर काली भी होनी है, तो उस तो बाद जो गंदम ढैने ना भी जो खतरा होना। तो लेकिन शुक्र अलहमदुलिल्लाह अल्लाह ने ज़ात ना कि साड़ी गंदम जी बच गई है। तो बाकी माशाल्लाह व्यू चेक कर सकते हो तुम, क्या है बात है माशाल्लाह, क्या व्यू है माशाल्लाह। बाकी शाह माशाल्लाह व्यू चेक करो, बहुत ही प्यारा है, हर जगह तूत दरेक उस बाद इस तरह ने बूटे, तो क्या ही बात है माशाल्लाह। आजकल तो रोज़ भी जरा ना जा रहा है शहतूत माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे प्यारे काले चिट्टे बहुत ही प्यारे जड़े ना, क्या ही बात है। अजकल लगे तो इन्हों तक माशाल्लाह फल लगे है, तो हर फल का अपना अपना टाइम होना है। अच्छा जी बाकी असा जी माशाल्लाह तुहाडे नाल वीडियो शेयर की सी कि असा मकई की फसल जी राही है, तो वह भी माशाल्लाह बहुत प्यारी हुई है, उगी है, तो क्या बात है माशाल्लाह। चेक करो हाँ, बहुत ही प्यारी माशाल्लाह मकई की फसल जी असा बारिशां 2-3 हो गई, तो फिर माशाल्लाह चंगी इन्हें पानी शानी मिले, तो माशाल्लाह चंगा जो फसल होया। तो किसान की तो जिन्हें माल डंगर रखे ये उन्होंने चाहत होनी है कि साडा जो पट्ठा है, लेकिन गंदम कोई भी काश्त चीज़ की है तो हैरी मेरी है जो सही काश्त हो जाए उस तो बाद सही उगावे, तो यही बस किसान एक चाहत है। तो बाकी माशाल्लाह मैं तुहाडे नाल वीडियो शेयर करिए, तो जे मेरा छोटा जा व्लॉग तुहानू पसंद आया तो लाइक कर दियो, सबसक्राइब कर दियो, दूसरे भरावां तक शेयर करो। तो माशाल्लाह दे रहे तो हम व्यू चेक कर लिया कि बारिशों तो बाद के हालात हैं। ठीक है जी, अल्लाह सुनने वाला है, मिलने हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग। अल्लाह हाफिज़।